हेलो एवरीवन, मैं हूँ दीपशिखा एंड आपका स्वागत है मेरे शॉर्ट्स में। मैंने मीशो से मंगवाया है एक ट्रिमर जो एब्रो ट्रिमर है और अपर लिप्स ट्रिमर है। अगर आपका एब्रो और अपर लिप्स आपको थोड़ा ट्रिम करना है घर पे ही थोड़ा बहुत, तो आप इसको मंगवा सकते हो। क्वालिटी इसकी अच्छी है, प्राइस इसका अच्छा है, हाई प्राइस में भी मिलता है, बट मैंने एक कम प्राइस वाले मंगाया है देख चेक करने के लिए। एंड ये वर्क भी कर रहा है। इसमें एब्रो ट्रिमर अलग से दिया हुआ है एंड अपर लिप्स ट्रिमर अलग से दिया है। अगर आपको कुछ ऐसा चाहिए तो आप लिंक कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट